हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फैशन एंड गैजेट्स। तो आज हम एक शॉर्ट रिव्यू और अनबॉक्सिंग करने वाले हैं टार्गस के KB55 कीबोर्ड की, जो कि एक मल्टी प्लेटफॉर्म ब्लूटूथ कीबोर्ड है। और साथ ही में हम जानेंगे कि अमेज़न पर क्या है इसकी प्राइस। तो चलिए जल्दी से हम पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। I have brought this from Amazon around 1130 Indian rupees। तो चलिए हम इसको पहले अनरैप कर लेते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं इसका फर्स्ट लुक कैसा होगा। हम इसको निकाल लेते हैं बाहर और ये Amazon के पैकेज को रख लेते हैं साइड में। अमेज़न ने इसको बबल रैप किया है ब्रेकेज से बचाने के लिए। तो ये है इसका बॉक्स जिस पे इसकी ब्रांडिंग लिखी हुई है और इसके कुछ फीचर्स लिखे हुए हैं, हाईलाइट किए हुए हैं। तो चलिए हम इसको भी खोल लेते हैं। तो बॉक्स के अंदर हमें मिल जाता है एक ये यूज़र गाइड, इसको हम साइड में रख लेते हैं। और हमें मिल जाता है एक कीबोर्ड, और बॉक्स के अंदर और कुछ भी नहीं है। कीबोर्ड के साथ हमें मिल जाती हैं दो AAA साइज़ बैटरीज, इनको भी हम साइड में रख लेते हैं। देखते हैं कीबोर्ड का फर्स्ट लुक। तो ये है हमारा टार्गस का KB55 ब्लूटूथ कीबोर्ड। बहुत ही स्लिम डिज़ाइन है इसका, और इस प्राइस रेंज में आई थिंक एक अच्छा कीबोर्ड मिल जाएगा आपको। बात करें इसके कुछ हाइलाइटेड फीचर्स की, तो ये एक मल्टी प्लेटफॉर्म ब्लूटूथ कीबोर्ड है जो आपके विंडोज़, मैक, iOS और एंड्रॉयड को सपोर्ट करता है। और ये आपको ब्लूटूथ 3.0 वायरलेस कनेक्शन प्रोवाइड करता है। इसमें आपको मिल जाती है सीजर की, जो काफ़ी बेटर टाइपिंग रिस्पॉन्स प्रोवाइड करती है। बात कर लेते हैं इसके डायमेंशंस की, तो 11.25 इंचेस इसकी लेंथ है, 4.75 इंचेस इसकी विड्थ है, और इसकी जो थिकनेस है वो है 0.7 इंच। तो हमें इसके बैक साइड पे मिल जाता है एक पावर ऑन ऑफ स्विच और एक कनेक्टर बटन, जिसको प्रेस करके आप इसको किसी भी ब्लूटूथ अनेबल डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। डाल लेते हैं बैटरीज, और बैटरीज डालने के लिए आपको इसके बैक साइड में यहाँ पे जगह मिल जाएगी। तो आप इसको ओपन कर लीजिए और फिर इसमें बैटरीज डाल दीजिए। और आप इसको यहाँ से ऑन कर सकते हैं, और यहाँ पे आपको इंडिकेटर लाइट LED इंडिकेटर मिल जाएगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये ऑन हो गया है। इसके साइज़ को अगर हम कंपेयर करें किसी स्टैंडर्ड कीबोर्ड के साथ, तो आप देख सकते हैं बहुत ही कम्पैक्ट साइज़ का कीबोर्ड है, ये बहुत ही छोटा सा है। यूज़र गाइड में आपको मिल जाएगा बहुत सारा फ्री का ज्ञान, वो भी मल्टी लैंग्वेजेस में। ये था एक शॉर्ट रिव्यू टार्गस के मल्टी प्लेटफॉर्म ब्लूटूथ कीबोर्ड का। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव या एंटरटेनिंग लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, एंड प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग।